हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कोई भी माइक्रोमैक्स या कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन का स्पीकर अगर काम नहीं करे, स्पीकर मतलब गाना बजने वाला जो स्पीकर साउंड होता है, रिंगर बोलते हैं उसको, वो काम नहीं करे तो हमें एक सॉल्यूशन करना है जो कि कई लोग नहीं करते हैं, जिसकी वजह से वो इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाते। मैंने इसमें सब कुछ चेक कर लिया है दोस्तों, सब कुछ ओके है, सब वोल्टेज आ रहा है रिंगर में, 2-2.5 वोल्ट के आसपास दोनों पॉइंट में आ रहा है, रीडिंग भी आ रहा है, लेकिन फिर भी नहीं चल रहा है। क्यों? क्योंकि इसका एक कॉइल ख़राब है दोस्तों, जिसकी वजह से यह काम नहीं हो रहा है। जो कि ये देखिए रिंगर आईसी यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ जूम करके। रिंगर आईसी के पास में 2 कॉइल लगे होते हैं, उसमें से एक कॉइल को मैंने निकाल कर रख दिया और उसकी जगह मैंने यहाँ पे जंपर कर दिया है। जंपर करके दिखा रहा हूँ आपको। उसी प्रकार से आपको जंपर करना है, देख लीजिए, इस प्रकार से आपको जंपर करना है। जंपर करने के बाद आपका प्रॉब्लम 110% दोस्तों सॉल्व हो जाएगा। अगर आपके पास कॉइल उस समय उपलब्ध है छोटे साइज़ का तो आप लगा सकते हैं, नहीं तो आप जंपर कर देंगे एक पॉइंट को तो भी आपका काम हो जाएगा। चलिए मैं आपको टेस्ट कराता हूँ। देखिए इस प्रकार से इसमें प्रॉब्लम जो था वो ओके हो गया, क्योंकि इसमें आईसी का फॉल्ट नहीं था, ये एक कोयल का फॉल्ट था। तो दोस्तों माइक्रोमैक्स Q4310 मॉडल कैनवास 2 के नाम से आता है। इसमें से इस प्रकार से कोई भी फ़ोन आता है तो आप उसको इजीली रिपेयर कर पाएंगे। और बस यही दोस्तों, इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।